गाइज वेलकम बैक टू माय चैनल। सो गाइज आज मैं आपके साथ एक चैलेंज शेयर करने वाली हूँ जो मेरे लिए भी सरप्राइज होने वाला है और आप लोगों के लिए भी। जैसे कि आप टाइटल देख के समझ ही गए होंगे कि मैं आपके साथ एक चैलेंज शेयर करने वाली हूँ, वो है मैगी चैलेंज। मीन्स मेरे को मैगी खा के हिचकी आती है नहीं। सो गाइज देखते हैं। वैसे मुझे हिचकी बहुत ही कम आती है और सेकेंडली बात और बोलना चाहूँगी, मुझे स्पाइसेस बिल्कुल भी ज़्यादा खाना पसंद नहीं है। और बट ये कि मैगी वगैरह में मैं स्पाइसेस पसंद करती हूँ। सो मैंने हिचकी चैलेंज को बहुत इंटरेस्टिंग बनाने के लिए आज बहुत सारा जो है मिर्ची उसमें डाली हुई है और आपको दिख भी रही होगी मैगी। सो गाइज मैगी मैंने बहुत टेस्टी बनाई है। आई डोंट नो चैलेंज कैसे होने वाला है क्योंकि वो मुझे भी नहीं पता, मैं भी आपके सामने ही खाने वाली हूँ। और इस बहुत स्पाइसी बनाई है, बहुत सारी मिर्ची डाली है मैंने, इवन ग्रीन चिली भी बहुत ज़्यादा डाली है। अब देखते हैं मुझे हिचकी आप आती है नहीं आती है। तो चैलेंज को ज़रूर देखिएगा, मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको चैलेंज अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। साथ ही मुझे और भी चैलेंज जरूर बताइएगा। हाँ गाइस, इससे पहले मैंने एक चैनल बनाया था अभी कुछ टाइम पहले, अगर आप दोबारा से विजिट कर रहे हैं तो वो चैनल मेरा बाय डिफ़ॉल्ट डिलीट हो गया। तो ये मैंने चैनल अगेन बनाया है, तो प्लीज़ गाइस मुझे सपोर्ट कीजिएगा ताकि मैं आगे बढ़ पाऊँ और अच्छी यूट्यूबर बन सकूँ। बाकी अगर आप चाहते हैं कि मैं कोई अच्छे चैलेंज करूँ तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर मुझे लगता है मैं उस चैलेंज को कर सकती हूँ, डेफिनेटली आई विल ट्राई। सो लेट्स स्टार्ट द वीडियो। नाउ यू कैन सी। सो गाइज ये है मैगी, जैसे कि आप देख सकते हैं। और गाइज आप जैसे मैंने बहुत सारी ग्रीन चिलीज आपको दिख रही होंगी, ये सब ग्रीन चिलीज मैंने इसमें डाली है, बहुत गर्म भी है। और तो चलिए स्टार्ट करते हैं गाइस, मैं खाना स्टार्ट करती हूँ। और आपको इसे कलर देख के लग भी रहा होगा, इसमें काफ़ी सारी चिलीज वगैरह मैंने ग्रीन चिली रेड चिली डाली है और इसका कलर रेड हो चुका है और ग्रीन चिली भी दिखाई दे रही है। तो गाइस स्टार्ट करती हूँ खाना, हालांकि मुंह में पानी आना शुरू हो गया, माई माउथ इज वाटरिंग नाउ। लेट्स स्टार्ट द वीडियो। गाइस बहुत अच्छी मैगी बनी है और जो लोग मैगी खाने के बहुत शौकीन होंगे डेफिनेटली उनका मन तो कर रहा होगा मुझे देखिए खाते हुए, क्योंकि कुछ लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद होती है मैगी। मुझे पसंद है पर बहुत ज़्यादा नहीं कि मतलब चाहिए ही चाहिए ऐसा नहीं है। बहुत स्पाइसी हुई है। गाइस आपको दिखी हुई ग्रीन चिली, कान में खुजली में स्टार्ट हो गई मिर्ची से। गरम भी काफ़ी है, जस्ट अभी बना के लाएंगे। देखना ये है कि मुझे हिचकी आती है नहीं आती। मिर्ची तो बहुत लग रही है। बहुत मिर्ची है। गाइस बहुत टेस्टी बनी हुई है, मुझसे कुछ ज़्यादा चीज़ लग रही है। तो मैंने इसमें ओनियन भी डाला है, प्लस मैंने इसमें टमाटो भी डाला है और साथ में ग्रीन चिली कट करके डाली है और रेड चिली जो होती है वो अलग से डाली है। आपको दिख रही होंगी गाइस ग्रीन चिलीज वगैरह, देखो यहाँ पे डली हुई है सारी है और ऊपर रेड रंग। बहुत ज़बरदस्त चिली हो गई। गर्मी भी लग रही है गाइस, ज़्यादा मिर्ची खा के गर्मी। सो स्पाइसी।
बहुत तीखा हो गया। गाइस आपको दिख रही है चिली? अभी तक कोई फीलिंग नहीं आ रही कुछ ऐसी। तीखा बहुत लग रहा है। पर मजे आ रहे हैं गाइस, बहुत इंटरेस्टिंग चैलेंज। थोड़ा फास्ट खाती हूँ, शायद उससे हिचकी आए। गाइस मिर्ची भी है और गरम भी है, इस वजह से डबल डबल काम हो रहा है मेरे साथ। बहुत मिर्ची हो गई, कुछ ज़्यादा ही डाल दी। अब स्पाइसी मुझे पसंद ज़्यादा है, मतलब ऐसा नहीं है, पर कुछ ज़्यादा ही हो गया आज। थोड़ी सी बची हुई है, ऑलमोस्ट खत्म हो गई। गाइस ग्रीन चिली में हर बाइट में आ रही है मेरी, हर बाइट में आ रही है ग्रीन चिली, आप देख सकते हो। इसमें दिख रही होगी आपको। आई डोंट नो, हिचकी ऐसा कुछ महसूस नहीं हो रहा, बस स्पाइसी बहुत लग रहा है। होप सो मैं चैलेंज पूरा कर सकूँ, पर मुझे मज़ा भी आ रहा है। और आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो और भी अच्छी बात है। कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताना गाइज आप लोगों को कैसा लगा। ऑलमोस्ट खत्म होने वाली है। उन्होंने स्पीड भी थोड़ी सी बढ़ाई है ताकि जल्दी जल्दी खत्म हो सके मेरी मैगी। तो गाइस ऑलमोस्ट मेरी मैगी हो गई है फिनिश। एक तो बाइट बचे हुए हैं। मिर्ची ऐसा कुछ महसूस, सॉरी हिचकी ऐसा कुछ महसूस नहीं हो रहा है। मैं वेट कर रही हूँ शायद आए। डक्कू जैसा लग रहा है, डक्कू आएगी। डक्कू जरूर आ गई, लेकिन इसकी ऐसा अभी तक नहीं लग रहा है। थोड़ा सा बचा हुआ है, उसको थोड़ा खा के देखती हूँ। जरा सा बचा हुआ है। मैं बहुत जल्दी जल्दी खा रही हूँ, शायद इस वजह से हिचकी है। अभी तक आई एम नॉट, मेरी वजह से फीलिंग कुछ आ नहीं रही है कि हिचकी डक्कू जरूर आने जैसा लग रहा है। क्योंकि गाइस मैं योगा करती हूँ, कपाल भारती के इफेक्ट है ये कि कुछ भी खाने के बाद डक्कू आना। इससे क्या था, इसका मतलब ये कि आपका डाइजेशन सिस्टम अच्छा है और डाइजेस्ट हो रहा है। तो मैगी खा रही हूँ बहुत ज़्यादा तीखी की वजह से भी कई बार डक्कू आता है, जब आप बहुत तीखा खाते हैं, शायद उस वजह से हो रहा है। ज़्यादा तीखा हो गया, ओवर तीखा हो गया। इतना तो गाइस मेरी मैगी फिनिश हो गई है और मुझे ऐसा कोई फीलिंग अभी आ नहीं रही है कि मुझे डकार कह रही हूँ, सॉरी हिचकी आए।
बिल्कुल कोई भी फीलिंग नहीं है। इतना स्पाइसी मैं खा चुकी हूँ। तो गाइस अब मैंने मैगी से ट्राई किया, पर मुझे यकीन नहीं है काफ़ी स्पाइसी बने। नेक्स्ट टाइम मैं डेफिनेटली कुछ डिफरेंट ट्राई करूँगी। अगर आप चाहते हैं मैं कोई डिफरेंट तरह से ट्राई करूँ तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं। आई विल ट्राई। और अगर चैनल पे नए हैं और चैनल अच्छा लगा थोड़ा सा भी गाइस, अगर मेरे एफर्ट्स अच्छे लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और वीडियो में कुछ भी अच्छा लगे तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। सो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। और मुझे वेट रहेगा कि आप इसी तरह से मेरी वीडियोज़ को देखते रहेंगे और मुझे सपोर्ट करते रहेंगे। और मैं चाहती हूँ कि आप लोगों का मुझे सपोर्ट मिले। सो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में एक नए चैलेंज के साथ। ओके, बाय बाय।